हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्ट्रेटजिक तैयारी चैनल। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एआरओ स्टेज 2 से संबंधित कुछ बातें जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और सिलेक्शन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चों के बीच में, स्टूडेंट्स के बीच में एक केओस की स्थिति बनी हुई है। उनमें एक भ्रम सा बन गया है जो कि यूट्यूब चैनल द्वारा परोसा गया है। तो आज भी पीछे वो किसके पढ़े हुए हैं? टाइपिंग टेस्ट, कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट को उन्होंने टाइपिंग टेस्ट बना दिया है। ठीक है, इस बारे में फिर से हम क्लेरिफिकेशन दोबारा करेंगे। दो वीडियो में पहले दे चुका हूं, दोनों मैंने पूरी कोशिश की थी कि आपके सारे भ्रम दूर हो जाएं, लेकिन पता नहीं आप लोग क्या करते हैं, आप जानबूझ के समस्या मोल लेते हैं और फिर से भ्रम में पड़ जाते हैं और फिर से कमेंट करते हैं। सबका रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए फिर से मुझे तीसरा वीडियो बनाना पड़ रहा है एक ही टॉपिक पर, जो कि मुझे खुद भी अच्छा नहीं लगता है कि इसी चीज पे बार बार चीजें बताई जाएं। दूसरी चीज, इतने कमेंट्स आए, सबने सिर्फ किस पे फोकस किया? टाइपिंग और स्पीड पे। टाइपिंग हमारी कैसी है, स्पीड हमारी कैसी है। ठीक है, मतलब मेरी 40 वर्ड्स पर मिनट है, मेरी 25 है, मेरी 15 है, तो मेरे कितने नंबर आएंगे और मैं कैसे करूं कि क्या होगा? ये जान लीजिए, इस एग्जाम में कहीं भी नोटिफिकेशन आज जाके फिर से देखिएगा, उसमें कहीं भी टाइपिंग टेस्ट नहीं लिखा है। ठीक है, इसीलिए जब भी मैंने वीडियो बनाया ना, एआरओ स्टेज 2 पहले लिखा है, उसके बाद टाइपिंग लिखा होगा और उसमें भी क्लेरिफिकेशन किया होगा कि ये कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट है। टाइपिंग टेस्ट कहीं नहीं लिखा हुआ है, कहीं भी नहीं लिखा है कि इतने वर्ड्स पर मिनट हमें चाहिए। अगर उन्हें टाइपिंग चाहिए होती, स्पीड आपकी चाहिए होती ना, साफ साफ वो लिख देते। उनका जो मेन मोटो है ना, कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट, जिसमें सबसे ज्यादा क्या वो प्रेफर करते हैं? फॉर्मेटिंग, जिसमें क्या होता है? वर्ड प्रोसेसिंग होती है, डेटा एंट्री होती है, कंप्यूटर ऑपरेशन होते हैं। इन तीनों की चेकिंग हो जाती है इस फॉर्मेटिंग में, जिसमें जो स्पीड है वर्ड्स पर मिनट, ये एक टूल है, अंतिम नहीं है। लेकिन आप इसके पीछे पड़े हुए कि बस ये बढ़ जाए मेरा और मेरा काम हो जाएगा। ठीक है, और एक्यूरेसी का क्या मतलब है, इन सभी पर हम एक एक करके चर्चा करेंगे और उन सभी प्रश्नों का जो मुझे कॉमन लगी समस्याएं, उस पर डिस्कस करूंगा। अगर आपने ये बातें मानी तो अच्छी रहेंगी आपके लिए, नहीं तो आपको एग्जाम के बाद खुद पता चल जाएगा कि क्या हुआ मेरे साथ। ठीक है, चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इसमें कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट लिखा हुआ है, कहीं भी टाइपिंग टेस्ट नहीं लिखा हुआ है। वर्ड्स पर मिनट की बात कहीं भी नहीं हुई नोटिफिकेशन में, जैसा कि आप देख सकते हैं, लेकिन हर बंदा इसके पीछे पड़ा हुआ है। ठीक है, तो इसमें क्या क्या पूछा गया था? वर्ड प्रोसेसिंग, डेटा एंट्री और कंप्यूटर ऑपरेशन। ठीक है, ये पूछा गया है। इन तीनों की चेकिंग फॉर्मेटिंग में होती है। फॉर्मेटिंग के लिए वो क्या करते हैं? बिल्कुल सिंपल सा फंडा, जो कि उन्हें काम आपसे कराना है। तो क्या काम कराना है? उन्हें हाई कोर्ट के ऑर्डर की कराना है, सीधी बात, उनका एक ही काम है। ठीक है, तो वो आपको एक कॉपी दे दिया जाएगा, उसमें जैसा होगा एज इट इज, जैसा कि पिछली वीडियो मैंने एग्जाम्पल सहित आपको बताया था, एक ऑर्डर भी दिया था और उसमें दिखाया था कि कैसे कैसे होता है, उसमें एज इट इज करना होगा। अब इसमें स्पीड का क्या रोल है? स्पीड का सिर्फ इतना रोल है कि आप ज्यादा से ज्यादा लिमिटेड समय में कर सकें। ठीक है, लेकिन फॉर्मेटिंग खराब हुई। एग्जाम्पल देता हूं कि फॉर्मेटिंग जैसे 25 वर्ड्स पर मिनट जिसकी स्पीड थी पिछली बार ना, और जिसने फॉर्मेटिंग अच्छी कर दी, उसमें 4 पैसेज थे करीबन। ठीक है, केवल 2.5 पैसेज कर पाए और 40 नंबर मिले, 40 प्लस नंबर। सोच सकते हैं आप, एक बंदे थे उनकी 35 की स्पीड थी और उनको 32 नंबर मिले। क्यों हुआ ऐसा? वो स्पीड के पीछे पड़ गए, ये बंदा फॉर्मेटिंग के पीछे पड़ा, क्योंकि यहां फॉर्मेटिंग का काम है, ये स्पीड का नहीं है, याद रखिएगा। ठीक है, एज इट इज नहीं हुआ। और पैराग्राफिंग और जो हाइलाइटर और जो इटैलिक वर्ड्स होते हैं, जितना कर सकते हैं, सब तो नहीं कर सकते ना, जितना, जैसे आपके पास 15 मिनट है तो 12 मिनट में आप पूरा टाइपिंग कर दीजिए। उसके बाद उन इटैलिक वर्ड को, जो बोल्ड होते हैं, इटैलिक होते हैं या डबल स्पेस होते हैं, उन चीज का ध्यान रखिएगा और उसको करने की कोशिश करेगा लास्ट के 2-3 मिनट में, तो और अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा इससे। ठीक है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ स्पीड के चक्कर में अगर पढ़ेंगे तो आपको कुछ नहीं होने वाला। 40 प्लस वाले नंबर भी फेल हो सकते हैं, जिनकी इतनी वर्ड्स पर मिनट है, और 20 प्लस वाले भी पास हो सकते हैं। कुछ बच्चों ने नीचे कमेंट्स करके कहा था पिछले वीडियो में कि 25 प्लस स्पीड पर, मतलब 25 के अराउंड स्पीड पे 40 प्लस नंबर नहीं मिल सकते, पॉसिबल नहीं है। अब मैं कैसे बताऊं, मेरे जानने वाले खुद लोग हैं और ऐसे ही जानने वाले जिनकी 35 की हुई, जिनको 32 नंबर भी मिले हैं। ऐसा नहीं है, दोनों तरह के हैं। क्योंकि आप खुद देखो ना यार, नोटिफिकेशन साफ साफ लिखा हुआ है, कौन सी बुद्धि लगाते हो आप लोग? यूट्यूब पे क्या देख रहे हो आप? आपको खुद ही देखना चाहिए कि क्या देखना है क्या नहीं देखना है। जिस बंदे ने कभी कुछ एग्जाम निकाला नहीं, उसकी आप बात मान रहे हो। टाइपिंग टेस्ट के चक्कर पड़े हो, 40 वर्ड मिनट, 50 वर्ड मिनट, ये 30 वर्ड मिनट, उनके चक्कर पड़े हुए। ये कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट है, दोबारा फिर बता रहा हूँ, बार बार फोकस कर रहा हूँ, समझना हो समझ लीजिए, अदरवाइज आप खुद जिम्मेदार हैं, मुझसे कोई मतलब नहीं है। ठीक है, हाँ, एक अब दूसरी बात पे हम आते हैं, टाइपिंग मास्टर का क्या रोल है?
टाइपिंग मास्टर का उतना ही रोल है जितना आपकी उंगलियां सेट हो जाएं, जितने में आपको कीज रटे जाएं। उसके बाद बिल्कुल भी मत करिए, समय बर्बाद होगा। सीधे हाईकोर्ट की कॉपी उठाइए और चालू हो जाइए। जहां इसकी आपकी स्पीड टाइपिंग मास्टर पे 18 से 20 के बीच में आए, तुरंत वर्ड्स की उस पर चले जाइए और फॉर्मेटिंग में बहुत ध्यान दीजिए। याद रखिएगा, यही आपको नंबर दिलाएगी। नंबर वहां पे इसी से काउंट होते हैं। जैसे कि मैं एक एग्जांपल देता हूं, बहुत अच्छा एग्जांपल होगा। पीसीएस और आरओ का या जो भी लोग कराता है कमीशन, उसमें जब लेटर आता है हिंदी का, उसमें लेटर का प्रारूप पूछते हैं। सिर्फ आप ये लिख दीजिए पत्रांक, दिनांक और महोदय, प्रेषक, प्रेषित और पूरा फॉर्मेट, कोई कंटेंट नहीं लिखना है। और सीधे सीधे 10 में से 10 या 20 में से 20 मिलते हैं नंबर, जितने का आ जाए। 15 का आता है, कभी 10 का आता है, ठीक है। तो ऐसे नंबर मिलते हैं। वहां पे क्या करना है, वहां पे क्या स्पीड बना के लिखनी है आपको या कुछ और करना है? वहां पे प्रारूप पूछा तो प्रारूप लिखिए, अगर कंटेंट पूछा तो कंटेंट लिखिए। जितना बताया जाए उतना लिखाइए, अपना एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना होता है। वही यहाँ चीज है। यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट है। यहाँ पर आपको फॉर्मेटिंग के नंबर मिलेंगे, जो ऐसा वो बना हुआ है, जैसे ये लिखा हुआ है, फिर ये लिखा हुआ है, फिर इसमें कुछ होंगे नंबर्स होंगे, इसमें डबल गैपिंग होगी, सिंगल स्पेस होगा। इन सब चीजों का बहुत ध्यान रखना है। इसीलिए अगर 15 मिनट मिले तो 10 से 12 मिनट सिर्फ टाइपिंग करिएगा और 3 मिनट जितना कर सकते हैं आप उतना अच्छा करिए की कोशिश करिएगा। रिवीजो देखिएगा कहाँ क्या गलती हो रही है, इस पे नंबर मिलेगा। एक्यूरेसी आपकी 90% से ऊपर रहेगी तो आपको नंबर मिलेंगे ज्यादा, कम स्पीड पे भी। इसलिए अगर जिनकी भी स्पीड 25 प्लस है वो काम करें किस पे, अपनी फॉर्मेटिंग और डिजाइनिंग पे। और जिनकी कम है वो तो स्पीड पे काम करना ही पड़ेगा। हाँ, हालांकि अगर 30 प्लस वर्ड मिनट है तो ये आपके लिए बहुत फायदेमंद है। इस फायदे का आप यूटिलाइजेशन करिए, किसमें, नंबर गेन करने में, फॉर्मेटिंग में। लेकिन आप कर क्या रहे हैं, आप और स्पीड बढ़ाने में लगे हुए हैं। चलिए करिए, जैसा अच्छा है, आपको अच्छा लगे करिए। मेरा एक काम था कि मैं दोबारा से क्लेरिफाई कर दूं, इस वीडियो में मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि कुछ कारण से। दूसरी बात, हाई कोर्ट के ऑर्डर की कॉपी का आप लोग तुरंत से फिर से रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए। जितना करेंगे उतना फायदा होगा। पिछली बार तो मैनुअली एक कागज दिया गया था जिसको देख के टाइपिंग करनी थी, मतलब एक फोटो शीट दी गई थी A4 साइज का। इस बार हो सकता है, जैसा कि अब 2 साल हो गए हैं, तो 2 साल में ये हो सकता है कि अब अपडेट कर दिया है कि लेफ्ट हैंड पे कंटेंट आया लिखा हुआ है, राइट हैंड पे लिखना है। तो ये आपके लिए और आसान हो जाएगा। लेकिन आप अभी जो भी करिएगा कागज रख के करिएगा, ठीक है। तो इसको भी करिए, इसको भी करिए, लेकिन इससे रखिए करिए। ये जब आपको सामने ही दिख जाएगा ना तो आपके लिए और बेनिफिशियल हो जाएगा, क्योंकि कागज रखने में देखने में बड़ा दिक्कत होती है। कोई स्टैंड वगैरह तो होता नहीं है, चाहे पैरों पर रखो, चाहे टेबल पे रखो, चाहे कंप्यूटर पे रखो, चाहे कीबोर्ड पे रखो, इस चक्कर में स्पीड गिर जाती है। दूसरी बात ये हो गया कि कुछ बच्चों ने एक बार कई बार पूछा कि सर स्क्रीन को बिना देखे करें या देख के करें। और एक क्वेश्चन जो बहुत ही अटपटा लगा मुझको कि सर 5 स्ट्रोक्स बराबर 1 नंबर काउंट होता है क्या? होता है अन्य एग्जामों में, जैसे यूपी पीसीएल कराता है या कंप्यूटर या ऐसे सीजल वाले कराते हैं, सीएचएसएल वाले कराते हैं, वहां पे ये चलता है क्योंकि वहां स्पेशली टाइपिंग लिखी होती है और टाइपिंग स्पीड भी लिखी होती है, इतना होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ कहीं ऐसा नहीं लिखा है, यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता है। यहाँ फॉर्मेटिंग के अलग नंबर होते हैं, एक्यूरेसी का अलग नंबर होते हैं, आपकी स्पीड के अलग नंबर होते हैं, ठीक है। तीनों का मिला के नंबर मिलता है 50 में से, ठीक है। और कैसे कैसे ये है, ये सिर्फ कमीशन हाई कोर्ट ही जानता, कोई नहीं जानता, ठीक है। तो यही सब चीजें, इन चीजों का ध्यान रखिएगा आपको। अगर आप ध्यान रखेंगे तो अच्छी बात है, आप स्वतंत्र हैं, आपको जैसा लगे आप करने स्वतंत्र हैं। लेकिन मुझे ये बार बार ये बहुत बुरा लग रहा था कि लोग फिर से वही बात कर रहे हैं जो 2 बार क्लेरिफाई मैं कर चुका हूं। उसके बाद ही फिर से वही बातें कि अन्य यूट्यूब चैनल पे ये चलाया जा रहा है, ये चल। अरे भैया आपका फ्री है ना, चाहे जहां देखो। अच्छी से अच्छी चीज भी यूट्यूब पे है, खराब से खराब भी है। आपको खुद इतना दिमाग होना चाहिए कि आपको क्या देखना है, क्या स्किप करना है। बाकी आपकी मर्जी, आप स्वतंत्र हैं, हर कोई अपने लिए स्वतंत्र है, कोई मतलब नहीं है इस चीज का। तो अंत में मैं कंक्लूड कर दूं कि स्पीड पे काम करना है सबसे पहले, जहां 25 प्लस स्पीड हो जाए, ठीक है। उसके बाद फॉर्मेटिंग पे और एक्यूरेसी पे काम करना है, ठीक है। एक्यूरेसी 90 के ऊपर रखिएगा, ठीक है। और फॉर्मेटिंग, इन पे ज्यादा फोकस करिएगा 25 प्लस के बाद। अगर ये आपकी तेज है तो इस पे आप तुरंत काम करने लगिए, इसी पे नंबर मिलेगा। 25 प्लस वालों को भी 40 प्लस नंबर मिले हैं, 35 वालों स्पीड वालों को भी 32 नंबर मिले हैं, ठीक है। अब इस पे लड़ाई और बहस करी जा सकती है, लेकिन जो साक्ष्य है उसके आधार में मैं कह रहा हूं, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, जो भी अन्य बातें होंगी मैं लेके फिर से आऊंगा। और जैसे कि स्ट्रेटजी आपको बताइए वो करते रहिए। टाइपिंग मास्टर से स्टार्ट करिए, उंगली रखना स्टार्ट करिए, उस पर थोड़ा सा याद करिए, आपको कीज याद हो जाए। उसके हाईकोर्ट के ऑर्डर पे आइए, उसको डाउनलोड करिए साइट पे जाके, ठीक है। साइट पे आपको मिल जाएगा आराम से। और चौथे नंबर पे जजमेंट और ऑर्डर होता है लेफ्ट हैंड साइड में, तीसरे चौथे नंबर पे होता है, वहां से डाउनलोड हो जाएगा आपका। और डाउनलोड करके करना स्टार्ट कर दीजिए, बिल्कुल करने की कोशिश करिए, वो हो जाएगा निश्चित रूप से। अन्य, हाँ एक अन्य बात और है कि मेरे फ्रेंड है मनोज रावत जी, उनका सिलेक्शन अभी हाल ही में हुआ है नायब तहसीलदार के पद पे। तो
वो उनकी जरा एक बार वीडियो देख लीजिए, उसमें कई सजेशंस आपको मिलेंगे जो आपके काम आएंगे बेहतर रूप से, जो आपकी तैयारी को और बूस्टअप करेंगे। और उसको जाके देखिए और कोशिश करिए कि आप उससे कुछ अपने लिए क्रैक्स निकाल सकें, क्योंकि मोटिवेशन हो चाहे किसी की सफलता की कहानी है, उसमें सिर्फ आपको क्रैक्स निकालना है। अगर वो निकालने में आप सक्षम है तभी आप आगे बढ़ सकेंगे। अदरवाइज दुनिया में बहुत लोग पढ़ाई कर रहे हैं, सिलेक्शन कुछ ही लोगों का होता है और कुछ ही लोगों का सब जगह होता है, ऐसा ही होता है। तो लगे रहिए, देखते रहिए। अन्य कोई बात होगी, हाँ एक मैंने बात की थी करंट अफेयर्स के बारे में, तो उसे जल्दी हम प्रोवाइड कराएंगे। और जो करंट अफेयर्स लेके आएंगे उनके बारे में मैं बताऊंगा बाद में। बहुत ही अच्छी खबर है आप लोगों के लिए, जो कि करंट अफेयर्स आपको पढ़ाएंगे वो खुद भी सिलेक्टेड है। पहले उनका इंटरव्यू डालेंगे, उसके बाद उन्होंने खुद कहा है पढ़ाने के लिए। तो नीचे देखा जाएगा, जो भी आगे मन बनता है हम करने की पूरी कोशिश करेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।